अस्सलामुअलैकुम। रमज़ान ये फ़ियाट इलेक्ट्रॉनिक्स मुल्तान। अगर आपके पास होंडा CL9 या होंडा CL7, होंडा CL9 में मसला आता है इसमें कि अगर आप रिवर्स कराते हैं, मीटर की फाइल करप्ट हो, जो कोई मसला हो जाता है, तो उसमें एसी नहीं चलता। अक्सर फाइलें डलवाते हैं, एसी प्रॉब्लम हो जाता है। और मैं ये गाड़ी आई थी हमारे पास, ईद से पहले भी रमज़ान में ही थी। उन्होंने फ्यू बक्से कोई लिए हुए थे 3-4। किसने कहा फ्यू बक्सा ख़राब है। हमने पैसे बताया, फिर वो चला गया। आज फिर आया बंदा वो ना। आज हमने फाइल वगैरह डाली, एसी वगैरह तो चालू हो गया हर चीज़, लेकिन इसमें एक प्रॉब्लम आई है कि डिस्प्ले वगैरह ऑन नहीं हुआ। अगर आपकी गाड़ी में कभी भी ऐसा मसला बन जाए, एसी नहीं चल रहा, तो आप अपना मीटर ज़रूर चेक करवाया करें। और जो इलेक्ट्रिशियन भाई हैं, कोई इस तरह मसला आ भी जाए कभी इस तरह, तो परेशान ना होना, क्योंकि हम हैं ना आपके साथ। तो ये आप देखें, अब ये लाइटें मध्यम है, मीटर चल रहा है, लेकिन रोशनी बहुत कम है। आप ये देख सकते हैं, बड़ी लाइट बड़ी कम आ रही है। ठीक है। इसमें क्या करना है आपने इस हालत में कि आप फाइलें डालते रहें। आप फाइल है नहीं है, आप परेशान हो रहे हैं आप बहुत ज़्यादा, तो परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। आपको बेहतरीन हल बता देता हूँ, तो आप याद करोगे। ये एक रेजिस्टेंस है, ये 104 की रेजिस्टेंस लगी हुई है, ये वाली। आपने यहाँ से उतार के आपने यहाँ लगा देनी है। ये आपको मैं दिखाता हूँ थोड़ा सा। ये रेजिस्टेंस लग गई है। आप जूम करके दिखा दें इनको, बिल्कुल जूम कर लो। ये ये लोकेशन है, यहाँ पे 104 की रेजिस्टेंस मिलेगी आपको। ये मैं भी ऑन करने लगा हूँ, ये ऑन हो गया मीटर मुकम्मल। ठीक है। मसला जो है वो फाइल का था, जो डिस्प्ले नहीं आ रहा था सही, वो फाइल का ही इशू है। लेकिन अब फाइल आपको नहीं है, अब ये काम कर सकते हो। मीटर आपका ओके है। इस पे एसी भी चल रहा है, हर चीज़ ओके है। कभी इस तरह मसला आ जाए तो परेशान ना होना आप। तो उम्मीद करते हैं आपको वीडियो हमारी पसंद आई होगी, और कोशिश क्या करें कि आप हमारी वीडियो को लाइक करें और शेयर भी किया करें, और आप हमें बताया करें वीडियो किस चीज़ पे बनाएं। इंशाल्लाह मेरी कोशिश पूरी है कि मैं आपके लिए वीडियो बनाया करूं, क्योंकि पहले मेरे पास मोबाइल नहीं था। अब मैंने आईफोन लिया है आप लोगों के लिए, कि भी आपकी वीडियो शूट कर सकें। तो इंशाल्लाह वीडियो मैंने 3-4 पहले बना के रखी हुई है, हो रही है सेटिंग। इंशाल्लाह वो भी अनकरीब आपको मिल जाएंगी वीडियो। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू।